कितने सारे व्हीकल्स हमारे पास, वेरी नाइस। ओके, यहाँ पर आज हम इनको टेस्ट करेंगे। ओके ओके, तो चलो यहाँ पे हम देखते हैं ये क्या है। अरे ये तो हमें क्रेन लग रहा है, वेरी नाइस। ये देखो डंपर ट्रक, नाइस। एक और ट्रैक्टर, नाइस, इसको भी चलाएंगे। और ये भी देखो डंपर, वेरी नाइस। अरे ये क्या है, ये तो इसका टूट के गिर गया है। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं, नाइस। ओके ओके, चलो चलाएंगे, चलो चलो। ये देखो एक क्रेन और मिल गया। अरे ये देखो यहाँ पे आगे की टेम्पो खड़ा है, वेरी नाइस। ये देखो एयरप्लेन, वेरी नाइस। एयरप्लेन के अंदर तो सीट भी लगा हुआ है, अमेजिंग गाइस। ये देखो जी एयरप्लेन, अरे ये तो हेलीकॉप्टर है, वेरी नाइस। ये देखो चलता भी है, चलो चला के देखते हैं, वेरी नाइस। चलो हेलीकॉप्टर को चलाते हैं सबसे पहले, बूम। यहाँ पे देखो बूम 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 बूम, हेलीकॉप्टर को लेके चलते हैं, बूम। अरे ये देखो गाइस, वो गिर गया हेलीकॉप्टर यहाँ पे। चलो दूसरा एयरप्लेन लाते हैं, इसको भी गिरा देते हैं। ओ नाइस, ये देखो, नो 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 नो, ये देखो टेम्पो भी आ गया। अब टेम्पो को गिराते हैं, नाइस। ये देखो कैसे रिटक के चला गया यहाँ पे। चलो जेसीबी लाते हैं, नाइस गाइस। ओ नो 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 नो, ये गिर गया। चलो यहाँ पे डंपर को लाते हैं, नाइस गाइस। ये देखो, ओ नो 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 नो, अरे रे, ये देखो कैसे गिर गया, वेरी अमेजिंग, नाइस नाइस। ओके ओके ओके, चलो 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 ट्रैक्टर, चलो। अरे नहीं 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 नहीं, ये तो यहाँ पे धंस गया। चलो पीछे से हम डंपर लाते हैं, वेरी नाइस। ये देखो डंपर आ गया, चलो डंपर, चलो टक्कर मारो इसको। अरे बूम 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 बूम, ओ नो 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 नो, ये देखो, ओह ये देखो ये गिर गया। चलो चलो, अरे ये देखो क्या पोपट हो गया यार। चलो इसको बाहर निकालते हैं, दोबारा से गिराते हैं। ओ नो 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 नो, ये देखो हमें एक और जेसीबी मिल गया। ये देखो एक और हमें क्रेन मिल गया। चलो हम यहाँ से इसको भी गिराते हैं, नाइस गाइस। ओ नो नो नो, ये तो ऊपर गिर गया। चलो इसको बाहर निकालते हैं, दोबारा से गिरते हैं, नो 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 नो। गाइस ये देखो यहाँ पे सारे गिर गए। चलो इनको यहाँ से निकालेंगे, एक एक को इनकी हेल्प करेंगे और इनको बाहर निकालेंगे। चलो गाइस, ओ जिस भी हमारा साबुत है, सही का सही सलामत हमारा जिस भी निकल गया। चलो इसको यहाँ पे लगाते हैं, अमेजिंग गाइस। ट्रक को निकालते हैं, ये देखो ट्रक जा गया हमारा। अरे ये फिर आगे जा रहा है, चलो इसको यहाँ पे खड़ा करते हैं सही से। अरे हमारा क्रेन भी आ गया, बुलडोजर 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 आ गया। ये देखो, ओ नो नो नो, ये देखो, ये तो मुझे लगा खराब हो गया। ये चल रहा है, चल रहा है, चलो चलो, नाइस। ये यहाँ पे लगा देते हैं हम। ये ट्रैक्टर आ गया अपना, ये देखो इसके अंदर तो ड्राइवर भी बैठा हुआ है। लाइक कर दो बच्चों इसी के नाम पे, वेरी नाइस। इसको यहाँ पे डाल देते हैं इसके अंदर, वेरी अमेजिंग। ये देखो, ओ नो नो नो, एयरप्लेन, वेरी नाइस। एयरप्लेन एयरप्लेन हेलीकॉप्टर, इसको चला के देखते हैं, ओह माय गॉड, वेरी नाइस गाइस। ये देखो इधर रख देते हैं। चलो चलो इधर एयरप्लेन लाते हैं। अरे एयरप्लेन देखो यहाँ से गंदा हो गया, इसको सही करते हैं, साफ करते हैं। चलो साफ हो, ये तो साफ हो गया। चलो इसको निकालते हैं और इधर रख देते हैं, अमेजिंग गाइस। यहाँ पे हमें छोटा सा टेम्पो रह गया था हमारा, चलो इसको भी निकालते हैं गाइस। चलो निकल गया, ओ नो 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 नो, निकाल दिया हमने इनको। अब इनको सारों को एक जगह पे लेके जाएंगे। चलो यहाँ से हम जेसीबी को निकालते हैं सबसे पहले, चलो बूम बूम बूम। अभी हम डंपर लाएंगे और मिट्टी भरेंगे यहाँ से। देखो कितना सारा मिट्टी खुदा पड़ा है, चलो डंपर के अंदर भर देते हैं। चलो बूम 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 बूम, हैन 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 गाइस। ये देखो कैसे मिट्टी खोद रहा है, हैन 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 हैन। ये देखो गाइस कैसे मिट्टी भर रहा है। चलो बूम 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 बूम, हैन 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 गाइस। ये भर चुका है इसके अंदर मिट्टी। चलो कुछ हम भी भर देते हैं यहाँ पे गाइस। ये देखो यहाँ पे जेसीबी ने भर दिया है, ओ नो नो नो, ये देखो कितने काम का जेसीबी है। चलो इसको आगे चलाते हैं अभी डंपर को। ओ गाइस ये देखो आगे जा रहा है, चलो चलो। अरे लग रहा है हमें पलट जाएगा ये तो। चलो इसको आगे चलाते हैं, वेरी नाइस। आगे जा रहा है, बूम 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 बूम। इसके पीछे हम ये एक बुलडोजर ले लेते हैं, कहीं ये पलट ना जाए, हम इसको सीधा भी तो कर देंगे। चलो इसको आगे लेके चलते हैं, ये अभी पलटेगा, यहाँ पे देखना, अभी पलट जाएगा। यहाँ पे वो आ रहा है,
यहाँ पे पुल आ गया, पुल गाइस ये देखो, अरे ये देखो आगे खड्डा आ गया, यहाँ पे देखो जंप आ गया, इसके अंदर लेके चलते हैं, इसको पलट जाएगा। अरे गाइस ये देखो, ओ नो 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 नो, ये देखो पलट गया गाइस। जल्दी हमें जेसीबी लाना पड़ेगा, चलो जेसीबी को लाते हैं, बुला के जेसीबी आ गया हमारा। चलो मिट्टी भर दो, इसको सीधा करते हैं। गाइस ये देखो, वाह नाइस। चलो हम जल्दी से मिट्टी भरवा देते हैं इससे, जो मिट्टी गिरा है हमारा। यहाँ पे खड्डे में कर देते हैं हम, पहले तो हम खड्डा भर देते हैं, अभी मिट्टी भर देते हैं यहाँ पे। चलो गाइस हम इसको लेके चलते हैं, ज़्यादा अगर इसके अंदर ज़्यादा ओवरलोड रहेगा तो ये पलट जाएगा। इसको लेके चलते हैं, बूम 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 बूम। Oh my God! यहाँ पे इस खड्डे में मिट्टी गिरा देते हैं। यहाँ पे खड्डा मिल गया हमें, इसके अंदर मिट्टी गिरा दिया हमने। वेरी नाइस। चलो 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 यहाँ से निकालते हैं, जल्दी से ट्रक को निकालते हैं। वेरी नाइस। चलो बूम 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 बूम। चलो आ गया ये तो यहाँ पे। अब यहाँ पे किसको तो खड़ा कर देते हैं। अभी हमें टेम्पो को ले जाना पड़ेगा यहाँ से। चलो बूम बूम बूम, टेम्पो जा रहा है, टेम्पो जा रहा है, छोटा सा टेम्पो। अरे ये देखो यहाँ पे कैसे जा रहा है, इसको तो यहाँ पे खड़ा कर देते हैं। अभी इसका ड्राइवर आएगा, इसको लेके जाएगा। एयरप्लेन, वेरी नाइस, बूम बूम एयरप्लेन, बूम एयरप्लेन। चलो इसको लेके चलते, बूम बूम। चलो चलो बूम बूम बूम। इसको भी यहाँ पे खड़ा करना पड़ेगा, हमें इसको खराब हो रखा है। और अभी हमें लाना पड़ेगा बड़े वाला एयरप्लेन। ये देखो गाइस, बड़े वाला एयरप्लेन, हेलीकॉप्टर, वेरी नाइस। इसको चला के देखते हैं, बूम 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 बूम। चलो इसको उड़ाते हैं गाइस, ये देखो बूम बूम बूम। ये तो यहाँ पे पलट गया। अभी हमें दूसरा चला के देखते हैं। चलो ये देखो यहाँ पे दूसरा हमारा एयरप्लेन, इसको चला के देखते हैं, बूम। अरे ये देखो गाइस, कहाँ पे जाके गिर गया। वेरी नाइस। ये देखो यहाँ पे ये भी गिर गया। ओ गाइस ये देखो, Oh my God! व्हीकल्स हमारे यहाँ पे गिर गए। एयरप्लेन तो यहाँ पे क्रैश हो गया। अभी हमें क्या करना पड़ेगा, अभी हमें लाना पड़ेगा यहाँ पे बेबी को। चलो हम बेबी को लाए हैं। बेबी देखो यहाँ पे देख रहा है इनको बैठ के, यहाँ पे बेबी रो रहा है कि बेबी के यहाँ पे हेलीकॉप्टर पलट गया। चलो बेबी तुम क्यों रोते हो, चलो यहाँ से उठ जाओ। चलो बेबी को हम साइड में रख देते हैं। बेबी तुम यहाँ पे पड़ जाओ, हम एयरप्लेन की हेल्प करते हैं, एयरप्लेन को उठा देते हैं। चलो गाइस बच्चों वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू।